Can I mean I would like at least one of you to remember that I need to start recording because it's a mess then, yeah. So I'm dismissing that, and I need to turn on my local recorder because that's a trouble for the other one students, yeah. So who can take that responsibility to be in this class every time and remind me? Can I need two names just to make sure that at least one of you will be there. Can anyone promise? Okay. So one thing is clear that this is okay. So Y belongs to what? Does Y belong to the earth? Tell me. Does Y belong to the earth? No. Y belongs to the space between the two. Yeah? And G Yes, sir. belongs to what? G belongs to what? Yes, sir. Does G belong to the earth? Yes, sir. No. Yeah, because if the Earth was not there, there would be no G. Yeah, so even if you remove this mass, this G will still be there. It's the gravitational field. Yeah. So you can say, okay, the G belongs to the Earth, but Y doesn't belong to the Earth. So this potential energy doesn't belong to the Earth entirely. It doesn't belong to that object of your interest entirely, but it belongs to what? It belongs to this whole system, which contains the Earth as well as the mass, as well as the space. Are you getting that? Okay, sir. And now you should realize why it is so important to know what is your system and what is your. Why were we confused? Because we didn't say what was our system. Yeah? So now I'll make two cases. Yeah? In the first case, this object of mass m, small m, will be my system. So let's say that is my system. This will be very interesting, yeah? So let's say this is my system and I use this shaded, yeah? The shaded boundary. So Earth and the space, they both are part of the surrounding. System. So one thing is clear, I cannot use this name of potential energy anymore because my system is that mass. So this is just an absurd concept, yeah. I can't do that. I will do that only when I change the definition of my system. Do you agree with that? So it means that this mathematical quantity must be given a different name. It cannot be potential energy, but it has to be something, yeah. Whatever that thing is, that thing is responsible for this change of kinetic energy. Agreed? क्यों आप इस पे सोचे ना बेसिकली यहाँ पे किसका डिफरेंस है ये दो लेवल्स का डिफरेंस है ना ये लेवल इधर है और दूसरा लेवल अगर इन दोनों दोनों में लेवल में डिफरेंस ना होता तो ये चेंज इन काइनेटिक एनर्जी वाज दैट पॉसिबल. No, sir. So one thing is very clear that okay, so basically this is the reason behind defining the concept of work. If you look carefully, you have a force. This mg is your force, and this force is acting along a distance. Yf minus yi is basically some distance or displacement, whatever you call it. And forget about the minus sign, you know what I have. The minus sign only tells me that you have to work on the system, yeah. The earth has to work to do work on this system. So you have two concepts. Mathematically you have the same, you need to realize this. Mathematically you have the same quantity. That quantity is interpreted as work when this is your system and everything else is your surrounding. And that same quantity,
you call that the potential energy when you include everything in the system. Do you get that? No, sir. Why is it so difficult to understand that? You know, we said that, okay, that potential energy, just like kinetic energy, was claimed to be a property, and it cannot be a property unless you include everything in your system. Earth and the mass and the space has to be. So if this is your system, which includes Earth and your object and the space, then you can say, okay, it's a change in some property. Let me call that potential energy with a minus sign. Yeah, but if this object is your system, then the potential energy is meaningless. So never say in front of me that an object has potential energy, a rigid body, because it's a rigid body. An object can have potential energy, but that will have another reason. I'll tell you later. Okay, let's say this was a springy object. Yeah, you know, you imagine a pillow. Yeah, what can you do with a pillow? You can change its volume, yeah? Or any springy object. You change its shape and it has potential energy, but that's a different story. This is a rigid body. This is a rigid body cannot have any kind of potential energy on it when this is defined to be a system. Are you clear with that? Yes or no? Yes, sir. Okay. So this is just the importance. So I introduced basically three different things here, if you remember. I introduced kinetic energy, I introduced potential energy, and I introduced work. Work is a product of force and distance. Yeah. And you have to integrate it. Yeah, you have to. It's the integral of force when it acts along some distance. Three different quantities. Okay, can you tell me which of these three are properties of some system? Property, you know, I don't have to define it. When you say property, it has to be a property of something, and that something is definitely a system. So is kinetic energy a property? Yes or no? Yes. Yeah, it is a property in both cases. Yeah, it is a property whether this is your system or whether the whole thing, because you still have that, doesn't go anywhere. Is potential energy a property? Yes, if both the earth and the object and the space are part of the system. But can work be a property? Can work be a property? Tell me. When was the concept of work needed? When we only included the object. Yeah, so can you now recall the free body diagram? Yeah? It's something like free body diagram. We thought of this as a free body, but of course not exactly, because free body doesn't allow you to talk about energies. We thought of this as a system, just like free body. And anything, this MG, the only way to interpret this MG was an action by the surrounding, an action by the, and that's why we had to give it a different name. Work is actually an interaction that happens only at the boundary. You have to remember this for the rest of this course. I don't know how you studied work in the previous courses, but whenever you use the word work, it has only one meaning. It is an interaction. Yeah, which involves some force, but that interaction can only be happening at the boundary. Work cannot be, you cannot say that this, I have a car and it has this much work. No, because work is not a property, okay? Do you get that now? Yes, sir. Okay, so what we learn from this discussion
is something which we will now generalize. We have a system we have surroundings, and we have a boundary. So there will be properties of the system. Those properties will determine the system. Yeah. And there will be interactions at the boundary. Those interactions, they only represent transfer of something. In this case, it was transfer of work. Can you now reinterpret this work? This work, basically, what did this work do? It transferred that kinetic energy. Yeah? So when energy is crossing the boundary, remember, when energy is crossing the boundary, you, in this case, not always, in this case, you call it work. But this is only one type of interaction, you know. There are other types of interactions. So there are, because there are many types of interactions, we typically would like to distinguish between properties, yeah? Because properties are related to the system. And then we have something called processes. What? Processes, they are only defined for a boundary. So you can say that work is actually a process. And kinetic energy is a property. Potential energy is a property, and so on. So now I can move to that page so that you understand. I would like you to read this because he has tried to explain in detail. Yeah, page 7. So he has, he will try to define property here. I told you that. Property is specific to a system. Process is something happening at the boundary. But I think I need to be careful. Process is not necessarily, yeah, I think I need to correct myself. It's not necessarily at the boundary. Because process is any sequence of steps that changes some property. Yeah. So if the property, let's say you have kinetic energy, yeah, and it has some value, let's say value 1, and it changes to a new value. Yeah. So this change of property requires a process. Yeah. This change of properties requires a process. Now, what is state? A system will not have only one property, it will have many properties. Yeah. So maybe if I give you examples, kinetic energy is one property, potential energy is another property, mass is a property, yeah. Volume is a property, temperature is a property, all these different things. Yeah. So, how can you specify a system? Okay, when you know all the properties of a system, you can say, okay, if this property has this value, if this property has this value, then my system will be in some state. Or condition, maybe you want to call it a condition. So a system is said to be in a state if you know or imagine to know values of those properties. Isko agar main asaan banau na is cheez ko. Let's get back to that page to know what we mean by how do we distinguish between these three things. Yeah? So I have this object, yeah, and then I had this earth, and let's say this is my system, yeah, which includes earth and this system. So can you now tell me what are the properties which you can imagine? I'm now listing properties, yeah. Kinetic energy, potential energy. Kinetic energy of this object. No, but when you say kinetic energy,
it has to be the kinetic energy of the whole system, not just of this object. Okay. So kinetic energy of the whole system, it will be, of course, a kinetic energy of this plus the kinetic energy of the Earth. It will be a sum of the two. Then I can say potential energy. Wait a minute. जी अस्सलाम वालेकुम जी जी कैसे मजा आ जाए ठीक ठाक अल्लाह शुक्र है अच्छा आप चेक कर लेंगे फिर बस मैं आपको ईमेल करता हूँ ठीक है ठीक ठीक ओके ठीक थैंक यू सो लेट मी जस्ट सेंड द answer key to somebody. अच्छा बताएं कोई और प्रॉपर्टी आप उसमें डिस्कस करें इन द मीन टाइम मैंने उसको असल में एक अर्जेंट ई मेल करनी है किसी और क्या क्या प्रॉपर्टी हो सकती है ठीक है मैंने भेज दी सही है ओके और कौन सी प्रॉपर्टी हो सकती है यहां पे इस केस में पोटेंशियल एनर्जी और कोई तीसरी बताएं जो मैंने इसमें ना बताई हो मास या मास इज अ प्रॉपर्टी या mass, volume, you can all have all the properties. So, अब मैं ये बता रहा हूँ कि let's say you want to specify the state of this system. What? Sir? Yes? Sir, in this case, we'll be talking about the mass of the object alone or the whole system? Whole system. Because जब आपने system define कर दिया, फिर mass उसकी property हो गई. अब मैं उसके पास आता हूँ कि उसके उस system के अंदर मास और टोटल के साथ कनेक्ट कैसे करना है वो अभी लेट्स वेट फॉर दैट्स एन इंपॉर्टेंट डिस्कशन ओके बट नाउ आई ओनली वांट टू डिस्टिंग्विश बिटवीन प्रोसेस एंड प्रॉपर्टीज ओके सो यू हैव ऑल दिस प्रॉपर्टीज एंड व्हेन यू नो ऑल दिस लेट्स से यू नो ऑल द प्रॉपर्टीज ऑल मे इवन दोज विच यू डोंट नो या लेट्स से समबडी नोज ऑल दोज प्रॉपर्टीज सो रिमेंबर a system will be in some state if all those properties because those properties uniquely determine the system so state is the name we use for the condition of the system when I have particular values yeah so agar for example iski value ye ho gayi 100 ho gayi iski value 20 ho gayi to ye sare mila ke mujhe ek state deta ye I think this is something which you can recall object oriented programming aap object ko kaise define karte the by uske attributes se if you can recall objects of c language c++ so ab sare attributes jab aapko pata hai aap wo object aapne create kar liya na to yahan pe state is a kind of that yeah So when any property changes, or any two properties or three properties, any one of a single property changes, the system will change to another state. So now you can say that the state is more complicated. A state is specified. You can think of it as a vector, basically. Vector में क्या होता है? आपके पास एक ये property है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, और इसको आप state कहते हैं, ठीक है? Now when the system moves, changes from one state to the next, yeah. Let's say state one में है और ये चला गया किसमें? स्टेट टू में तो क्या मतलब है कि इनमें से कोई प्रॉपर्टी चेंज हुई होगी या सारे या उनमें से कोई एक तो ये कैसे होगा ये जिस मैकेनिज्म से होता है उसको हम क्या कहते हैं प्रोसेस अब समझ आ गई प्रोसेस का मतलब
Yes, sir. Yeah. So that's actually that was the main theme. Now there are let's get to this thing. Some of you asked whether it's the mass of this earth or the mass of that or energy of the earth or energy. There are two types of properties. Yeah, some properties are such that the property of a system is just the sum of the properties of the subsystems. So agar let's suppose this system mein sirf do cheeze hain, balki ye bhi aa gaya na, air bhi aa gaya beech mein na, earth mass aur air. To kya ho jayega? Mass of earth, yeah, plus mass of air plus mass of the object. वैसे ही मैंने आपके समझाने के लिए लिखा है एयर इज यूजुअली कंसिडर्ड टू बी पार्ट ऑफ द अर्थ, लेकिन इस केस में हम चूंकि वो वाला एयर इग्नोर कर रहे हैं तो ठीक है. नाउ देयर आर क्वांटिटीज व्हिच आर लाइक दैट व्हेनेवर यू वांट टू रिलेट द प्रॉपर्टी ऑफ द सिस्टम इट विल बी अ सम ऑफ द कंस्टिट्यूएंट्स. दूसरा कोई एग्जाम्पल बता सकते हैं आप? बताएं कोई और क्वांटिटी जिसमें ये क्वालिटी हो. How about charge? Yeah. The charge of an object or of a system will be the sum of the charges of its subsystems. You agree with that? Yes, sir. Isi tarah energy, volume. So these are called extensive properties. These are called extensive properties. Extensive because they extend. When you change, for example, यहाँ पे जब ये था तो मास एक था, लेकिन जब मैंने एक्सटेंड कर दिया, मैंने उसमें अर्थ भी शामिल किया, तो प्रॉपर्टी भी एक्सटेंड हो गई. That's why they are called extensive property. But some properties are, they don't change. So ऐसी प्रॉपर्टी है जो इस ऑब्जेक्ट के लिए भी वही होगा और नहीं, वही तो नहीं होगा लेकिन एड नहीं होगा, ये एडिशन नहीं होगी उसमें. टेम्परेचर ठीक है ना. आप ये नहीं कह सकते कि अर्थ का टेम्परेचर और मास का टेम्परेचर सेम होगा, वो डिफरेंट भी हो सकता है, लेकिन वो एड नहीं होगी. इट्स नॉट एडिटिव. सो दे आर कॉल्ड इंटेंसिव प्रॉपर्टीज. व्हाट? इंटेंसिव प्रॉपर्टीज. अब आप मैं आई वॉन्ट टू आस्क यू अबाउट अ कॉमन क्वेश्चन. इंटेंसिव प्रॉपर्टीज जिस तरह टेम्परेचर, कोई और एग्जाम्पल दे देते इंटेंसिव का जो चेंज नहीं होता, सॉरी जो ऐड नहीं होता, सॉरी गड़बड़ ऐड नहीं होता. हाउ अबाउट डेंसिटी? डेंसिटी ऐड होती है? यस और नो? नो सर. नो, वॉल्यूम्स डिफरेंट होते हैं ना. सो these intensity properties, they can change with from point to point. So yahan pe intensity property ek ho sakti hai, yahan pe dusri ho sakti hai, yahan pe teesri ho sakti hai. Temperature ek jagah pe high hota hai, dusri pe low hota hai. Can extensive properties change from point to point? Actually, extensive properties are not defined at a point, okay? They are defined for subsystems. उसके लिए question बनता ही नहीं है. वो time के साथ change हो सकती है, ठीक है ना? एक system का mass change हो सकता है time के साथ. So जो intensive quantity है, they can change with time as well as with space from one point to another, ठीक है? So अभी मैं basically let me just continue with this discussion before I move on to that. अब यहाँ पे एक चीज, what we learned from this example is something very interesting. So अब आपको समझ आई है कि फोर्स का कॉन्सेप्ट हम कब यूज करते हैं? फोर्स का कॉन्सेप्ट when we want to actually
think about the transfer of energy. Yeah, you saw it. And we explain the transfer of energy with force. Yeah. Or what work bhi aa jata hai and so on. But let's not talk about this. Let's talk about something else. We have different properties, and again, look at this system and the boundary and the surroundings. So, abhi tak jo discussion hai us pe ye clear ho rahi hai ki let's now focus only on the interactions. Yeah, let's say my focus is only on the interactions at the boundary. So, one thing is clear that we want to see every interaction as some kind of flow of something. We want something, or we want to see an interaction as if something is flowing from the surrounding to the system, or from the system to the surrounding, be it energy, be it mass, be it charge, be it anything. Yeah. So, but that interaction, if you remember my last lecture, that flow was also accompanied by some difference. आपको याद है वो डिफरेंस क्या था? So maybe if I now, even if you don't want to recall that, I can imagine a turbine, yeah? Turbine. And let's say you have high level here, and you have low level here. And let's say water comes from high level to low level, and it flows. अब यहाँ पे interesting चीज़ ये है कि ये flow के लिए भी ये level difference चाहिए, चाहिए या नहीं? ये जो flow है, इसके लिए चाहिए? चाहिए sir. ठीक है. So you have basically the change in energy as a result of this process. And imagine this happening at the boundary. Yeah, ये मैं boundary की ही बात कर रहा हूँ. So I want to see this as an interaction at some boundary. So the change in energy as a result of this interaction will always be a product of a difference in some kind of level. यहाँ पे वो level क्या है? Let's suppose आप उस level को क्या कर दें? Height कर दें. तो it will be a change of height. लेकिन ये वो change उस तरह नहीं है कि level change हो गया. ये आपसे ध्यान में रखें, ये इस डेल्टा में और इस डेल्टा में क्या फर्क है? ये तो एनर्जी चेंज हो जाती है इंटरेक्शन के बाद. ये इंटरेक्शन से पहले ये चेंज मौजूद था. ये चेंज नहीं है, ये डिफरेंस है. सो लेट्स नॉट कॉल इट, डोंट कॉल इट अ चेंज, जस्ट कॉल इट अ डिफरेंस. ये बात समझ आ रही है इस डिफरेंस में और इस डेल्टा में? सर ये एक दफा रिपीट कर देंगे. अच्छा, ये जो टर्बाइन में आपके पास वाटर इनलेट पे हाई उसमें होता है, लेवल पे होता है, या हाई प्रेशर पे होता है, आप उसको प्रेशर में, और जब वो निकलता है वो लो लेवल या लो प्रेशर पे होता है. ठीक है, तो वो जो प्रेशर का डिफरेंस है वो तो पहले से है ना, वो तो पहले से आपने बिल्ड किया हुआ है, पानी को आपने ऊपर रखा हुआ है. ठीक है, दैट लेवल is actually, you can say that it is driving this flow. वो पानी उसी के साथ flow करता है. और आप ये कह रहे हैं कि यहाँ पे जब आप multiply करेंगे तो यहाँ पे change आएगा delta. और ये जो मतलब आप मैं उसको ऐसे देख लूँ कि this will be multiplied with some kind of flow. अब फ्लो किस चीज का है इस केस में? वाटर का है. तो वाटर का यहां पे क्या आ जाएगा? मास आ जाएगा या वेट आ जाएगा, मुझे बताएं. लेट्स से अगर मैं इसको एच कह दूं, तो आई वांट टू सी एच एज द डिफरेंस. एच इज द डिफरेंस बिटवीन दिस लेवल एंड दैट लेवल. अगर आप इसको वाई वन कह दे और इसको आप क्या कह दे वाई टू, तो एच इज इक्वल टू वाई वन माइनस वाई टू. या ये टाइम के साथ चेंज नहीं है, ध्यान में रखे. ये डिफरेंस हमने क्रिएट किया हुआ है. ये डिफरेंस जो है ना, ये टाइम के साथ है. क्योंकि जब ये प्रोसेस नहीं हुआ था तो एनर्जी कुछ थी, जब ये प्रोसेस हो गया, अब आप समझ आ रही है इस डिफरेंस में और इसमें? सर
यस सर आप समझ आगे ना कि यू हैव अ डिफरेंस इन लेवल ऑफ वाटर दैट डिफरेंस एक्चुअली ड्राइव्स वाटर टू फ्लो एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दैट फ्लो एनर्जी चेंजेस एंड दैट फ्लो कैन आई से दैट दिस इज अ फ्लो ऑफ मास यस और नो If I multiply mass with height, can I get energy? Can I get a change in energy? You saw it just a while ago. It is not true, yeah? So you must multiply these two by what? By? Gravity. Gravity. Ab ye aapke upar hai ki jo idhar lagana chahte hain ya idhar lagana chahte hain. Theek hai? So ab aapke paas basically do quantities aa gayi. Look carefully, you are multiplying two quantities, yeah? One of those quantities is extensive. And one of those quantities is intensive. Extensive kaun sa hai isme? Mass hai na, mass ya mass times gravity. Jab zyada pani jayega to ye change ho jayega na? मतलब ये एक्सटेंसिव हो जाएगा ये लेवल तो फिक्स रहेगा ना इस प्रोसेस में ये लेवल क्या है आप देखें ये बाउंड्री है आपकी ये क्या है यहां पे बाउंड्री है बाउंड्री के एक साइड पे आपका लेवल हाई है और बाउंड्री के दूसरे साइड पे आपका लेवल क्या है अब इसमें तो चेंज नहीं होना ना ये तो वैसे भी ये जो ये प्रॉपर्टी है तो सिस्टम की प्रॉपर्टी मतलब उस तरह से है ही नहीं अगर सिस्टम के अंदर ही होता है वो और बात है So, you multiply two quantities. If you call this height, this will be mg. अगर आप चाहें तो आप ये भी कह सकते हैं कि आप यहाँ से इसको हटा दें, ठीक है? और ये gh को आप कहाँ लगाएं? आप इसको यहाँ लगाएं. तो फिर इसका आप इसको level नहीं कहेंगे. फिर आप इसको क्या कहेंगे? gh को आप क्या कहेंगे? कोई नाम suggest करें आप. g. ये फिर लेवल नहीं होगा ना फिर क्या होगा क्या आपको याद आ रहा है इलेक्ट्रिकल सर्किट से या फील्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से अच्छा चलो इस एनर्जी को क्या कहते हैं अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ लिया पोटेंशियल हाँ पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं ना इसको तो पोटेंशियल किसको कहते हैं आप याद है फील्ड में पोजीशन किसी फील्ड में रिलेटिव पोजीशन तो उसमें अगर एक हवा आपके पास जब इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी होती थी ना और उसको आप डिवाइड करते थे किस पे पर यूनिट चार्ज क्योंकि चार्ज की वजह से होती है ना इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी इज बिकॉज ऑफ चार्ज सेपरेशन सो इफ यू वांट टू डू इट पर यूनिट चार्ज उसको आप फिर क्या कहते थे उसको हम सिर्फ पोटेंशियल कहते हैं तो वो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल हो जाएगा और दिस विल बी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल दिस इज नॉट पोटेंशियल एनर्जी इट बिकम्स एनर्जी व्हेन यू मल्टीप्लाई इट विद मास ठीक है सो अब ये पैटर्न जो हमें नजर आ रहा है ना दिस विल वी वुड लाइक टू सी एवरीथिंग लाइक दैट वी वुड लाइक टू हैव सम काइंड ऑफ पोटेंशियल हियर That will be an intensive quantity, and that will be driving a flow of some other quantity. That will be an extensive quantity. That we can say, okay, some fluid-like quantity. Yeah, it could be mass, hoga, could be kuch hoga, could be kuch hoga. And we would like all types of interactions, all energy changes, in different types of interaction, as a result of these two quantities when they multiply. So let's gather a few examples. Yeah. अभी अगर मैं आपसे पूछ लूं एग्जांपल आप खुद ही बता देंगे लेट्स से मेरे पास यहां पे एक बलून है और उसमें एयर कंप्रेस्ड एयर है और बाहर नॉर्मल एयर है तो इसमें और इसमें सराउंडिंग में और सिस्टम में किस चीज का फर्क है बता दें व्हाट इज डिफरेंट Pressure. Yeah, so you have high pressure and you have low pressure
and that will cause a flow of matter. Okay? And we would like to see this interaction at the boundary as something multiplied by something. आपने मुझे अब बताना है वो कि वो क्या होना चाहिए. So I would like to see this change in energy. ये energy जो भी होगी. वैसे इस process को आप क्या कहेंगे? इस process को आप क्या नाम देंगे? Diffusion. तो ये diffusion energy आप कह सकते हैं कि energy transferred by diffusion. तो आप बताएं मुझे बताएं किस चीज को किससे मल्टीप्लाई करो. यहां पे डेफिनेटली प्रेशर आएगा क्या? लेकिन ये प्रेशर डिफरेंस होगा, रिमेंबर हाई और लो का डिफरेंस. ये वो चेंज इन प्रेशर विद रिस्पेक्ट टू टाइम नहीं होगा. ये जस्ट यू नीड अ डिफरेंस ऑफ प्रेशर फॉर दिस टू हैपन. तो यहां पे क्या होगा? जब ये एयर इधर से इधर जाता है तो क्या चेंज होता है सिस्टम में? रिमेंबर दिस इज अ चेंज फॉर सिस्टम, ओके, नॉट फॉर सराउंडिंग. दिस चेंज ऑफ एनर्जी, क्योंकि वंस यू डिफाइन द सिस्टम फिर आप सराउंडिंग को भूल जाते हैं. ऑल द प्रॉपर्टीज बिलोंग टू द सिस्टम, सो यू नेवर केयर अबाउट द सराउंडिंग. सो व्हेन आई से डेल्टा एनर्जी आई मीन चेंज इन द एनर्जी ऑफ द सिस्टम. सो चेंज इन एनर्जी ऑफ सिस्टम विल बी अ डिफरेंस ऑफ प्रेशर वॉल्यूम. क्योंकि अगर आप प्रेशर को मल्टीप्लाई करेंगे मास से तो आपको एनर्जी नहीं मिलेगी. Remember, we must maintain that we have the same units. Otherwise, हम उसको add नहीं कर सकेंगे. Currency वाली बात आप जानते हैं. तो volume change हो रहा है ना? वो balloon के साथ यही होता है. So, और पहले हमने किस चीज को multiply किया था? Potential को, gravitational potential को, जिसको हमने GH कहा था, और उसको हमने multiply किया था mass से. Mass was the flow. So और यहां पे हमने इन दो को किया था. ये जो पेयर ऑफ क्वांटिटीज है ना, ये आप ध्यान में रखें. द पेयर ऑफ क्वांटिटीज विच वी मल्टीप्लाई टू गेट दैट चेंज इन एनर्जी, दे आर कॉल्ड कंजुगेट प्रॉपर्टीज. कंजुगेट, या कंजुगेट क्वांटिटीज, कंजुगेट क्वांटिटीज. सो एंड यू कैन थिंक ऑफ प्रेशर एज ए डिफ्यूजन पोटेंशियल, क्योंकि वी वुड लाइक टू सी दिस एज अ काइंड ऑफ पोटेंशियल. तो वो क्या था? ग्रेविटेशनल पोटेंशियल. तो इसका हम क्या कह सकते हैं प्रेशर को? जस्ट टू मेक श्योर वी नो व्हाट वी आर डूइंग, डिफ्यूजन पोटेंशियल. आप क्या दे, सारा ये सारी कहानी कहां से उठी है? वो जो शुरू में हमने चेन रूल बताया था ना मल्टीवेरिएबल का, कैन समबडी रिकॉल दैट? ये मैं पता ही क्यों बता रहा हूँ, ये ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ. जिसमें हमारे पास एक सिस्टम था, उसमें मैकेनिकल पार्ट भी था, मास, उसकी काइनेटिक एनर्जी थी, और फिर उसमें मैंने आपको कहा था कि एज्यूम करो कि वहाँ पे क्या है, वहाँ पे एक कैपेसिटर भी है. तो लेट्स से यू हैव अ सिस्टम विच हैज दिस बलून, या एज वेल एज दैट टर्बाइन थिंग. लेट्स से यू हैव वन सिस्टम विच कंटेन्स बोथ ऑफ दीज थिंग्स. तो अब आपके पास क्या होगा? आपकी जो एनर्जी है वो डिपेंड करेगी किन किन क्वान्टिटीज पे. अच्छा, अब मैं एक बात पूछना चाह रहा हूं. व्हाई डू आई से दैट द एनर्जी डिपेंड्स ऑन दिस क्वांटिटी, ऑन दिस एक्सटेंसिव क्वांटिटी, नॉट ऑन दिस? क्योंकि ये जो प्रेशर है और ये जो है ना, बेसिकली इसमें जहन में रहे, ये प्रेशर बिल्ड कैसे होता है? लेट्स गो बैक टू दैट. ये लेवल का डिफरेंस कहां से बिल्ड होता है मुझे बताएं? ये लेवल का प्रेशर, ये जो हाई लेवल और लो लेवल के लिए क्या जरूरी है आपको? उसके लिए वही पानी आपको चाहिए. पानी के बगैर लेवल का डिफरेंस हो सकता है? यस और नो? नहीं हो सकता ना. कैन यू हैव अ डिफरेंस ऑफ लेवल विदाउट वाटर? जब पानी नहीं होगा तो कौन सा लेवल और कौन सा हाई और कौन सा लो? सो इट इज वेरी क्लियर, इट शुड बी क्लियर दैट दिस इज द फंडामेंटल क्वांटिटी, वाटर, जिसका हम मास कह रहे हैं. और ये एनर्जी है उसकी, और ये जो है ना, ये उसका, जिस तरह हमने वो चेन रिएक्शन में, ये पार्शियल डेरिवेटिव था. ये जो आपका डिफरेंस ऑफ हाइट है ना, ये वहां पे क्या था? पार्शियल डेरिवेटिव. इट्स नॉट ए न्यू क्वांटिटी, इट्स अ रिजल्ट ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन दिस क्वांटिटी एंड दिस क्वांटिटी. ये ऐसा ही है ना कि आप के पास गोल्ड है, और आप गोल्ड को उसकी वैल्यू करना चाहते हैं, कन्वर्ट करना चाह रहे हैं,
तो आप क्या कहेंगे कि पर किलोग्राम इतना डॉलर्स हैं, तो वो उसका रेट बन जाएगा. वो इट्स नॉट अ न्यू क्वांटिटी, इट जस्ट रिलेट्स गोल्ड विद मनी. सो एनर्जी डिपेंड्स ऑन दिस क्वांटिटी, नॉट ऑन दिस क्वांटिटी, बिकॉज दिस रिप्रेजेंट्स द डिपेंडेंस, के इन दो के दरमियान डिपेंडेंस ये डिटरमिन कर रही है. ये बात समझ आ रही है? अच्छा, इसको मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ ये बलून के केस में भी. बलून में हमने क्या कहा था कि एनर्जी डिपेंड्स, आई मेंटेन दैट एनर्जी डिपेंड्स ऑन दिस वॉल्यूम, ठीक है ना? और आई वुड से क्योंकि ये भी गैस का ही होगा ना, तो अगर इसमें से जी इधर से इधर आ जाए ना, ये लेट्स से वो जी मैं इधर लिख देता हूँ, जी टाइम्स वॉल्यूम कर दूँ, तो ये प्रेशर डिवाइडेड बाई जी हो जाएगा ना, वो जी इधर आ गया. सो दैट आई कैन एक्सप्लेन व्हाट आई एम डूइंग. सो वो जो मैं इवन यहाँ पे एम लिख सकता हूँ कि इसको एम टाइम्स, नहीं सॉरी, ये तो फिर जी टाइम्स वी, जी टाइम्स वी को अगर मैं डेंसिटी से मल्टीप्लाई करूँ तो ये डेंसिटी इधर आ जाएगी. व्हेन यू से प्रेशर, प्रेशर के लिए क्या चाहिए बताया मुझे? कैन यू हैव अ प्रेशर डिफरेंस विदाउट द एयर? सो एक्चुअली इट इज द एयर व्हिच इज फंडामेंटल, एंड द क्वांटिटी, व्हिच क्वांटिटी ऑफ एयर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एनर्जी, द मास. और यहाँ पे हम वॉल्यूम इसलिए कर रहे हैं कि हमारे पास वो एक पैटर्न बरकरार रहे. बेसिकली वॉल्यूम भी एयर का ही होता है ना, उसी एयर का वॉल्यूम. ये कोई वैक्यूम, इट्स नॉट अ वॉल्यूम ऑफ एम्प्टी स्पेस, ओके, इट्स द वॉल्यूम ऑफ एयर. सो बेसिकली इट रिप्रेजेंट्स द एयर. कहने को वॉल्यूम है लेकिन वो एयर का ही वॉल्यूम है. समझ आ रही है बात? सो डू यू सी द इम्पॉर्टेंस ऑफ दिस एक्सटेंसिव क्वांटिटी versus the intensive. So just to connect it with my previous lecture, I can say that the energy, the total energy of the system, let's say I have these two phenomena, it will be some function of the air, some property of the air, let's say air volume, and some property of that liquid or water, or iska, let's say mass hai, or ya weight hai. And when I expand this, yeah, d of energy, और यहाँ पे वो आ जाएगा ना वो partial derivative with respect to this and that. तो यहाँ पे आपको clear हो जाएगा कि ये जो these intensive quantities, the pressure, yeah, which is the diffusion potential, and that potential gravitational potential, they arise just as conversion factors from the quantity responsible for energy and energy. ये बात समझ आ गई आपको? अच्छा, now let's get to another type of interaction. Let's say we have thermal interaction. What? Thermal interaction. So thermal interaction, regardless of whether it's conduction or convection or whatever, again we will have, we would like to see this as high temperature, temperature high, temperature low. Now, the concept of temperature is needed to explain this flow of something. Jis tarah wahan pe high pressure tha, low pressure tha, high altitude level tha, low level tha water ka, to yahan pe bhi high temperature, low temperature. Aur flow kis cheez ka hoga? एयर मॉलिक्यूल्स. अब तो मैं जनरल थर्मल की बात करूं, आप तो उधर चले गए ना, वो तो डिफ्यूजन हो गया ना. आई हैव एनी हॉट बॉडी, बेसिकली आप इसको ना देखें ना, आई हैव अ सिस्टम एंड इट्स सराउंडिंग, लेट्स से वन ऑफ दीज, लेट्स से द सराउंडिंग इज हॉट एंड द सिस्टम इज कोल्ड, सो टी हाई एंड टी लो, व्हाट विल फ्लो थ्रू द बाउंड्री as a result of this difference of temperature? Then so heat, usko hum heat kehte hai na. Acha, it's a good, it's a very good starting point. Yeah, so let's say I say that okay, heat flows, heat hum, so ek cheez to clear ho gayi ki jis tarah work hum use kar rahe the interaction,
तो वो ऑर्गेनाइज्ड इंटरेक्शन थी, वर्क वाज ऑर्गेनाइज्ड इंटरेक्शन, बिकॉज वर्क इज रिवर्सिबल. यू रेज अ बॉडी, यू रेज एन ऑब्जेक्ट इन ग्रेविटी एंड यू कैन रिकवर दैट एनर्जी बैक, इट्स ऑर्गेनाइज्ड. हीट इज नॉट लाइक दैट, हीट इज रैंडम, सो दैट्स व्हाई वी कॉल इट हीट. एंड जस्ट लाइक वर्क इज ओनली डिफाइनेबल एट द बाउंड्री, हीट इज ऑल्सो ओनली डिफाइनेबल एट द बाउंड्री. यू कैनॉट से दैट a system has this much heat. ये बात समझ आ रही है? Heat is only a property of a process, जिस तरह हमने शुरू में बात किया. और process भी कौन सा जो boundary पे हो, क्योंकि process system के अंदर भी हो सकता है. A process is any thing responsible for a change. That change can be inside the system or at the boundary. So अब मसला ये है कि अगर मैं temperature को, let's say T is the difference. Let me use T for T high minus T L. Yeah. तो T को मैं multiply अगर heat से कर दूँ, तो यहाँ मुझे energy मिल जाएगी, change of energy. यहाँ पे thermal energy हो जाएगी ना, thermal. Will I get that? Yes or no? Not. Yes. Who disagree with this? Who disagrees with this? Heat के क्या units हैं? Joule. और thermal energy के क्या units हैं? तो टेम्परेचर की क्या यूनिट्स होने चाहिए इस इक्वेशन के मुताबिक? नहीं, मुझे थर्मल एनर्जी की क्या यूनिट्स होने चाहिए? एनर्जी इज एनर्जी. आई टोल्ड यू एनर्जी हैज टू बी द सेम, हैज टू मस्ट हैव द सेम यूनिट्स इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर इट्स थर्मल एनर्जी और ग्रेविटेशनल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी, इट मस्ट बी जौल. सो अगर ये भी जौल है और ये भी जौल है, तो ये फिर केल्विन का आप क्या करेंगे? यू डू वांट टू से दैट केल्विन टाइम्स जॉल इज जॉल? तो केल्विन क्या है? मसला समझ आ रहा है? मसला समझ आ रहा है या नहीं? यस सर. इसका हम कैसे ठीक कर दें? वी वांट टू जॉल विद द पर केल्विन. नहीं, ये हीट गलत है ना, इट्स नॉट हीट. समझ आ गई आपको? याद है उस टाइम, जस्ट रिकॉल दैट, वहां पे एक ही क्वांटिटी थी, उसको हमने वर्क कहा था जब बाउंड्री पे था, और जब वो सिस्टम के अंदर था उसको हमने क्या कहा था? पोटेंशियल एनर्जी. तो हीट इज द नेम गिवन टू द एनर्जी दैट ट्रांसफर्स, दैट क्रॉसेस द बाउंड्री एज अ रिजल्ट ऑफ थर्मल इंटरेक्शन. इट इज एनर्जी. तो ये हीट बेसिकली इसी के इक्वल है न्यूमेरिकली. दिस इज योर हीट. समझ आ गई? फर्क सिर्फ ये है कि उसको हम चेंज ऑफ थर्मल एनर्जी तब कहते हैं जब वो सिस्टम के अंदर होता है, व्हेन इट्स अ प्रॉपर्टी. सो यू कैन से दैट ओके, वर्क इज ए, या वर्क गिव्स यू अ चेंज ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. ऑफ कोर्स वर्क कैन चेंज काइनेटिक एनर्जी एज वेल. सो हीट इज द थर्मल एनर्जी दैट क्रॉसेस द बाउंड्री. सो इसका मतलब ये हुआ कि ये हीट नहीं हो सकता फिर. दिस हैज टू बी समथिंग एल्स. वो समथिंग एल्स क्या है? कैन एनीवन गेस? दैट इज व्हाट वी मीन बाय एंट्रोपी. क्या? अच्छा, एंट्रोपी. ओके ओके. आई टोल्ड यू, यू विल ऑलवेज हैव अ पेयर ऑफ क्वांटिटीज. या one will be intensive, the difference of which will be important, and one will be extensive. And that actually, ये मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ना कि सबको आप एनर्जी कह रहे हैं. मैकेनिकल भी एनर्जी है, थर्मल भी एनर्जी है, ग्रेविटेशनल भी एनर्जी है, इलेक्ट्रिकल भी एनर्जी है. तो उसमें ये एंट्रोपी आपको बता रहा है बेसिकली कि थर्मल एनर्जी में की बात हो रही है, और थर्मल एनर्जी इज एक्सप्लेनेबल बाई ए. अब देखो ना, आपको मैं बताता हूँ कि
यहाँ पे आप कह सकते हैं कि ये हीट नहीं फ्लो कर रहा है, ये क्या फ्लो कर रहा है? एंट्रोपी। तो अब हमारे पास नाम जहन में रखिए, कभी मास फ्लो करेगा कुछ इंटरेक्शन में, कुछ इंटरेक्शन में चार्ज फ्लो करेगा, जहन में रखें। यहाँ पे एंट्रोपी फ्लो कर रही है, ठीक है, बहुत सारी चीजें यहाँ पे हैं, और उन सब को हम देखना चाहते हैं एज इफ एनर्जी इज ट्रांसफर्ड, बट ईच वन ऑफ देम विल मल्टीप्लाई विद सम इंटेंसिव वेरिएबल बिकॉज दे आर ऑल एक्सटेंसिव एंड दे ऑल आर रिप्रेजेंटेबल एज एनर्जीज। अब समझ आ रही है बात? नहीं, लेट्स गेट बैक टू दैट पेज एंड नाउ वी कैन एक्चुअली डिस्कस सम ऑफ दी प्रॉपर्टीज। ओके, सो ये इसने यहां पे एक्सटेंसिव इंटेंसिव प्रॉपर्टी में फर्क बता दिया, ठीक है। Okay, maybe I forgot to say something about equilibrium. Do you recall equilibrium from mechanics? Ke mechanics mein equilibrium ka kya matlab hai? Mechanics mein aapke paas aapko pata hai na ki forces hote hai na? तो वहां पे आप क्या, अगर आप स्टैटिक इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो ऑल द फोर्सेस मस्ट बैलेंस आउट, सो द सम ऑफ ऑल फोर्सेस मस्ट बी जीरो, ठीक है। और मे भी आप डायनामिक इक्विलिब्रियम की बात कर सकते हैं, मे भी मोमेंट्स एंड वेल टॉर्क्स एंड मोमेंट्स। अब यहाँ पे हम जब व्हेन वी स्पीक ऑफ इक्विलिब्रियम इन थर्मोडायनेमिक्स, इट हैज टू बी मच मोर जनरल। सो रिमेंबर, सो फार यू नो दैट there always something which is high, yeah, whether it's pressure or temperature or level or whatever, and something that something is low elsewhere, and that is that will cause flows, flow of something. A change in level of some intensity quantity will actually drive a flow of some extensive quantity, and this is how changes occur. So all the state changes, so state kya hai, properties hai. So system mein koi bhi property change hoti hai, uske piche some kind of flow important hai. To ab mujhe ye bataye, agar sare ye levels equal ho jaye, ki sare pressures equal ho gaye, yahan pressure, let's say mere paas ek system hai, har jagah pe pressure same hai, तो फिर ये हो सकता है ये हाई और लो वाला चक्कर? तो इसी तरह टेम्परेचर भी पूरी लेट सपोज पूरी सिस्टम में सेम हो गया। सो इफ ऑल दीज क्वांटिटीज व्हिच आर इंटेंसिव, इफ दे आर ऑल द सेम एवरीवेयर, देन देयर कैन बी नो फ्लो, ठीक है। उस स्टेट को हम इक्विलिब्रियम कहते हैं। अब इसमें सारे आ गए, फोर्सेस भी आ गए, फोर्सेस भी नहीं हो सकते उसमें, फ्लोज भी नहीं हो सकते, कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। सो इट मस्ट इक्विलिब्रियम मींस कि उसमें हर जगह प्रेशर भी सेम होगा, एनीथिंग व्हिच कैन कॉज ए फ्लो मस्ट बी यूनिफॉर्म एवरीवेयर, टेम्परेचर भी सेम, ठीक है ना। यहाँ पे आप मेरे ख्याल में पढ़ लेते, एक्सप्लेन इसने काफी जबरदस्त किया हुआ है ना, इक्विलिब्रियम स्टेट और सारा। और अच्छा, अब यहां पे एक इंटरेस्टिंग चीज है, इसने यहां पे एक और वर्ड यूज किया जिसको कहते हैं स्टेडी स्टेट। जिसको कहते हैं स्टेडी स्टेट। अच्छा, आपको लग रहा है कि स्टेडी स्टेट और इक्विलिब्रियम स्टेट में कोई कंफ्यूजन नजर आ रही है? इक्विलिब्रियम में भी कह रहा है कि सारी देर आर नो चेंजेस, ठीक है,
और स्टेडी स्टेट में भी कह रहा है देयर आर नो चेंजेस. फर्क इसमें यह है, लेट मी एक्सप्लेन इट इन माय ओन वर्ड्स. सो लेट्स से आपका सिस्टम इस स्टेट में है, स्टेट वन में, ठीक है, और इसमें कुछ चेंजेस आ गई, कोई प्रोसेस उसको ले गया स्टेट टू में, फिर किसमें, स्टेट थ्री में, एंड सो ऑन. और लेट्स से ये स्टेट थ्री आपका क्या है, क्या है ये, इक्विलिब्रियम है, ठीक हो गया. नाउ इट इज पॉसिबल दैट सम इंटरेक्शन विद, क्योंकि ये तो सिस्टम की बात हो रही है ना, इन सराउंडिंग की तो आप बात नहीं कर रहे. इक्विलिब्रियम का मतलब ये नहीं है कि सराउंडिंग में भी हर चीज इक्विलिब्रियम में, ये ध्यान में रखे. इक्विलिब्रियम इज ए स्टेटमेंट अबाउट ए सिस्टम, नॉट अबाउट द सराउंडिंग. तो लेट्स से सराउंडिंग से कुछ दोबारा एक्टिविटी शुरू हो गई, ठीक है, और आपने सिस्टम को क्या कर दिया, इक्विलिब्रियम से किसी और स्टेट में ले गया और वो इक्विलिब्रियम नहीं है, तो फिर वो चीजें शुरू होगी. सो इक्विलिब्रियम में ये कहीं नहीं होता कि द सिस्टम मस्ट स्टे इन इक्विलिब्रियम, ठीक है. लेकिन स्टडी का मतलब ये है कि वो टाइम के साथ चेंज अगर नहीं होता, इफ इट स्टेज लाइक दैट, तो फिर हम उसको स्टडी स्टेट कहेंगे. इसको पढ़ ले, अ सिस्टम इज स्टेट टू बी सेड टू बी इन स्टडी स्टेट इफ नन ऑफ इट्स प्रॉपर्टीज चेंज विद टाइम, ठीक है. सो बेसिकली द सेम इज द सेम थिंग, इट डिपेंड्स ऑन द योर व्यू पॉइंट. ये मेजरमेंट मास लेंथ फोर्स ये आप खुद कर ले, ठीक है ना, ये आपने स्कूल में काफी दफा पढ़ा हुआ है. और ये यूनिट्स और इंग्लिश इंजीनियरिंग यूनिट्स और ISI, ये SI, ये सारा ये मेरे ख्याल में आप आराम से कर सकते हैं. इफ वी नीड इट इन सम प्रॉब्लम आई विल एक्सप्लेन इट एनीवे. लेकिन ये जो आई जस्ट वांट टू, हेलो, क्या कोई पूछना चाह रहा था, कोई क्वेश्चन? अच्छा, इसमें मैं चाह रहा हूँ ना कि हम कम से कम एक या दो प्रॉपर्टीज को डिस्कस करें. और आपको पता है लेवल क्या है, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, यू ऑलरेडी नो दैट. आई एम श्योर यू ऑल्सो नो प्रेशर हियर, बट व्हेन वी से प्रेशर हियर वी आर मोर इंटरेस्टेड इन फ्लूइड्स. ओके, सॉलिड प्रेशर भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन थर्मोडायनेमिक्स में वो कम ही आएगा, जब आएगा मैं बता दूंगा आपको. सो अब प्रेशर का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा गड़बड़ होता है, स्टूडेंट्स कभी कभी कह लेते हैं. लेट्स से यू हैव अ फ्लूइड एंड इनसाइड दैट फ्लूइड यू इमेजिन एनी स्मॉल रीजन. लेट्स से ये स्मॉल रीजन है और ये फ्लूइड के अंदर है, और इसके सराउंडिंग में क्या है, इसके सराउंडिंग में क्या है, फ्लूइड के मॉलिक्यूल्स है. तो अब इसमें आप मुझे बताएं कि इस साइड से इस पे फोर्सेस लग सकते हैं बाकी मॉलिक्यूल्स की वजह से. और लेट्स से ये रेस्ट में है, ठीक है, ये फ्लूइड क्या है, एट रेस्ट, स्टैटिक. और इधर से भी लग सकते हैं. तो आप किसी भी डायरेक्शन में इन फोर्सेस को देखें, इनका रिजल्टेंट क्या होना चाहिए. लेट्स सपोज आप सिर्फ एक्स एक्सिस में देख रहे हैं, तो राइट द फोर्स फ्रॉम द राइट एंड द फोर्स फ्रॉम द लेफ्ट, इन दोनों में डिफरेंस हो सकता है, यस और नो? इफ देयर इज अ डिफरेंस व्हाट विल हैपन, दिस विल नॉट बी एड्रेस्ड, ठीक है. सो सेम गोज फॉर वर्टिकल, किसी भी डायरेक्शन में फोर्सेज देखें. सो अब ये सारे फोर्सेज हैं, ये असल में हम क्या कह रहे हैं ना, हम प्रेशर को कहते हैं फोर्स पर यूनिट एरिया. ये बहुत बेसिक डेफिनेशन है, इस पर गड़बड़ है ना. कौन सा फोर्स, ये सारे फोर्सेज, इसमें से कौन सा, आप ये कह रहे हैं कि इनमें से कोई भी नॉर्मल फोर्स, आप जो भी एरिया डिफाइन करेंगे, लेट्स से मैं इस एरिया की बात कर रहा हूँ इस साइड से, तो आप इसको जिस साइड से भी देखेंगे ना, तो फोर्स पर यूनिट एरिया विल बी प्रेशर. और ये नॉर्मल लिखना जरूरी है कि नॉर्मल फोर्स है, ठीक है. नाउ द पॉइंट इज, नॉर्मली आप फोर्स पर यूनिट एरिया को प्रेशर कह देते हैं, लेकिन यहां पे इनफ नहीं है, क्योंकि वी नो दैट प्रेशर फॉर अस इज एन इंटेंसिव क्वांटिटी एंड इट विल बी डिफाइंड एट अ पॉइंट. इस पॉइंट पे प्रेशर ये है, तो
पॉइंट का तो वॉल्यूम जीरो होता है ना, और पॉइंट का एरिया भी क्या होगा, उसका एरिया भी जीरो होगा। तो इसका मतलब यह है कि इट इज अ लिमिट, बेसिकली इट इज ए लिमिट। तो फोर्स पर यूनिट एरिया, और वो एरिया व्हेन दैट एरिया श्रिंक्स टू अ पॉइंट, इसने इसको इस तरह एक्सप्लेन किया अपने वर्ड्स। सो यू कैन थिंक ऑफ इट एज डी एफ ओवर डी ए, इट्स एज इफ इट्स अ डेरिवेटिव ऑफ फोर्स विद रिस्पेक्ट टू एरिया। अब आप मुझे बताएं फोर्स वेक्टर स्केलर, वेक्टर है, और एरिया क्या है आपके ख्याल में? स्केलर। और प्रेशर क्या है? वेक्टर। कौन कह रहा है प्रेशर वेक्टर है? मैं। देखो ना, प्रेशर यहाँ पे हर पॉइंट, अगर ये एट रेस्ट है ना फ्लूइड, तो ये आप किसी डायरेक्शन से भी देखेंगे सेम प्रेशर होगा, तो ये वेक्टर नहीं हो सकता। इसमें से कौन सा वेक्टर आप लेंगे फिर? आप बताइए, करंट वेक्टर है या स्केलर है? करंट स्केलर है सर। वेक्टर क्यों नहीं है? क्योंकि पूरे सर्किट में एक ही करंट होता है ना। जी सर। तो आप अगर वो किसी एक पॉइंट पर उसका डायरेक्शन देखेंगे तो फिर आपको कितने डायरेक्शन चाहिए होंगे, तो करंट नहीं हुआ ना, वो आपको और किस लिए पका रहे हैं ना। सो प्रेशर हैज टू बी अ स्केलर। नाउ इफ फोर्स इज अ वेक्टर एंड प्रेशर इज अ स्केलर, एरिया कैन नॉट बी अ स्केलर। ये आप जहन साफ कर लें अपना, ठीक है? और मैं इसकी रीजन बताता हूँ कि क्यों मैं कह रहा हूं। लेट्स से लेट मी थिंक अबाउट ए स्क्वायर। या ये एक स्क्वायर एरिया है, और मैं इस साइड से प्रेशर फोर्स की बात कर रहा हूँ कि ये नॉर्मल फोर्स है। तो जब मैं इस साइड की बात कर रहा हूँ तो ये वेक्टर है ना, फोर्स वेक्टर हो गया, ठीक है? लेट से एफ वन है, तो ये फोर्स मैं इस एरिया पे तो नहीं लगा रहा ना, इस पे, ये मैं किस पे लगा रहा हूं? ये इस साइड की बात हो रही है। तो ये एरिया विच इज फेसिंग दैट साइड, सो इट्स अ वेक्टर एरिया। यू कैन आइडेंटिफाई कि आप इस फेस की बात कर रहे हैं तो ये वेक्टर हो गया। इसी तरह वो उसका मैग्नीट्यूड, नॉर्मली हम उसको एरिया कहते हैं, ठीक है? तो दिस इज अनदर एरिया वेक्टर, दिस इज अनदर एरिया वेक्टर। इसलिए आपको याद होगा, आपने फिजिक्स में या ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स में पढ़ा होगा कि वो जब आप आपको करंट डेंसिटी याद है, करंट डेंसिटी कहीं पे पढ़ा है आपने करंट डेंसिटी? जी सर, फिजिक्स में पढ़ा था। फिजिक्स में पढ़ा था करंट डेंसिटी ना, तो करंट डेंसिटी इज डेंसिटी करंट पर यूनिट एरिया। आप उसको इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एरिया। करंट डेंसिटी इज अ वेक्टर, क्योंकि हर पॉइंट पे वो वेक्टर बन जाता है कि किस डायरेक्शन में। आप इसका डॉट प्रोडक्ट लेंगे और फिर आप उसको इंटीग्रेट करेंगे डबल, तो ये आपको करंट देगा। नाउ इफ दिस इज अ वेक्टर, दिस मस्ट बी अ वेक्टर। यू कैनॉट इंटीग्रेट अ वेक्टर विद रिस्पेक्ट टू अ स्केलर टू गेट अनदर स्केलर। ओके, तो बेसिकली इस इक्वेशन का मतलब क्या है? इस इक्वेशन का मतलब यह है कि ये कैलकुलेशन आप किसी भी डायरेक्शन में कर दें, इस एरिया का जो मर्जी डायरेक्शन आप चूज कर लें, क्योंकि उसका अपना ही नॉर्मल वेक्टर होगा। दे विल ऑलवेज बी द सेम इन ऑल डायरेक्शंस, यू विल ऑलवेज गेट द सेम पी। अब आपको समझ आ रही है? सो ये दिस डेफिनेशन इज मच मोर रिचर देन यू कैन इमेजिन। ओके, इज नॉट जस्ट फोर्स पर यूनिट एरिया, इट कैरीज that whole statement that okay, this is a vector divided by a vector, one vector divided by another vector can give you a scalar. Yeah, because both are same, okay, na, both are same direction. And this, for now, let's leave this. We can discuss this later. Okay, this pressure measurement I'm skipping. Okay, because it's not part of this course. We can buoyancy I'm skipping. Pressure units, you know, I don't need to teach you about that. Pascal or this atmosphere. बस सिर्फ ये नोट कर लें, आई थिंक वी शुड क्लोज दिस आफ्टर आई एम डन विद दिस टॉपिक।
एब्सोल्यूट प्रेशर आपको पता होना चाहिए, दैट्स द एब्सोल्यूट प्रेशर, कि एक्चुअल वैल्यू. जीरो प्रेशर आपने डिफाइन किया होगा कि व्हेन व्हेन एवरी थिंग इन द यूनिवर्स इज एट इक्विलिब्रियम, यू कैन इमेजिन जीरो प्रेशर देयर. सो इट विल बी मेजर्ड अबाउट दैट, उसको आप एब्सोल्यूट प्रेशर कहेंगे. ये एक एब्सोल्यूट प्रेशर है. और एटमॉस्फेरिक प्रेशर को आप एज ए रेफरेंस ले सकते हैं. सो द एब्सोल्यूट प्रेशर मे बी लार्जर देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर और इट मे बी स्मॉलर देन, दोनों केस हो सकते हैं. लार्जर के केस में जो डिफरेंस होता है उसको हम गेज प्रेशर कहते हैं. सो द एब्सोल्यूट प्रेशर माइनस द एटमॉस्फेरिक प्रेशर इट्स कॉल्ड गेज प्रेशर, जी लिखते हैं असल पी जी. एंड व्हेन द एक्चुअल प्रेशर इज लेस देन द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, दैट डिफरेंस इज कॉल्ड वैक्यूम प्रेशर, वैक्यूम प्रेशर. तो ये आप जहन में कर सकते हैं. टेम्परेचर को हम अगली दफा डिस्कस करेंगे. इफ देयर आर एनी क्वेश्चन आई कैन आंसर अ फ्यू क्वेश्चंस बिफोर वी लीव. एनी क्वेश्चंस? या तो आप लोगों को कुछ समझ नहीं आया, आप सारी चीजें समझ आ गई और आप खुद सोच लेंगे इससे कौन सा मतलब ठीक बनता है. और ये बुक्स दोनों पढ़ा करें, ठीक है. जो मेन जो प्राइमरी टेक्स्ट बुक है उसको पढ़ा करें, लेकिन अगर कोई एक्स्ट्रा टाइम होता है वुड आल्सो लाइक यू टू रीड द अदर बुक एज वेल. If anyone has other questions which you cannot ask here, you can always write your questions in Google Classroom or in MS Team. I'm okay with both. Okay. So let's stop the recording now.